तो बारिश आ जाए या आंधी आ जाए, शाम को जाना है अभी। मैं क्या कर सकते हैं? क्या बोलना चाहते हैं आप? हम तो नहीं बोलना चाहिए। क्यों? तो हे हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एंड वेलकम टू माय मिनी ब्लॉग। तो गाइस अभी ना मैं घर पर हूँ और कल तो नाइट शिफ्ट पे गया ना, तो अभी ना मैं घर पर हूँ और अभी ना 9 बजने वाले हैं। तो सबको भाई गुड मॉर्निंग पहले से ही। और भाई जो उठे नहीं भाई पहले उठ जाओ, क्योंकि भाई 9 बज चुके हैं, 9 बज चुका है, ठीक है ना। तो अभी क्या है, तो नहाऊंगा, फ्रेश होऊंगा, थोड़ा ब्रेकफास्ट करूंगा और उसके बाद चला जाऊंगा जैसे को, क्योंकि भाई आज से 500 रुपये से, ठीक है ना, एक दिन की छुट्टी है, हर दिन की छुट्टी नहीं होती। तो डेसिप पे जाऊंगा और क्या करूंगा। और भाई बाहर तो बहुत ही बारिश हो रही है भाई, आपको बता नहीं सकता कितनी देर से बारिश हो रही है। आपको दिखा देता हूँ, रुको, घर के बाहर जाऊंगा, मतलब घर के ऊपर बाहर थोड़ा जाकर दिखा देता हूँ। ठीक है, ठीक है ना, अभी रुको दिखाता हूँ आपको। ये देखो गाइस, कितनी जोरों से बारिश हो रही है। तो शायद कहीं पहाड़ी नहीं दिखाई दे रहा है, ये पूरा क्लाउड से ढका हुआ है। और ये रहा हमारा घर, जोर से बारिश हो रही है अभी, ठीक है ना। तो बारिश आ जाए या आंधी आ जाए, शाम को जाना है अभी। तो क्या कर सकते हैं, शाम भी जाएंगे अभी। तो बारिश में मौसम भी अच्छा रहता है, लेकिन क्या करें, जाना तो है ही। तो ठीक है, ब्लॉग को देखते रहिए। मैं जाता हूँ, रेडी होता हूँ, फ्रेश होता हूँ, खाना खाता हूँ, ठीक है। तो वही अभी यहाँ पर आए थे ब्रेकफास्ट करने के लिए। घर पे कुछ खाया नहीं था, तो मैंने सोचा यहाँ पर ब्रेकफास्ट चालू कर सकते हैं। तो हे गाइस, मैं आ चुका हूँ जैसे कि एटीएम में, भी अपने डे वाली शिफ्ट पर अभी बैठा हूँ। आने के बाद मैंने जाके ब्रेकफास्ट किया, जैसे कि मैंने आपको वीडियो में दिखाया। ये तो मैंने ब्रेकफास्ट किया, साइड में ही है, यहाँ पर पास में ही। बहुत ही अच्छी बनाती है वो अम्मा। और आज तो मेरा ड्यूटी मेन ब्रांच पर है, जो कि मेरे सबसे फेवरेट जगह है। ये एक और एक भिबू कोने में, जो कि जगत ऐसे कुछ बोलते हैं, रोजामल के पास है, ठीक है ना। ठीक है, तो मुझे यहाँ पर एक पसंद है और वहाँ पर एक पसंद है, और जो मेन रोड का है ना, मुझे वो पसंद ही नहीं। मैं पसंद नहीं वो वाला ही। ये वहाँ बहुत मतलब बात करने की सेंस ही नहीं है, वो में क्या हो। तो छोड़ो वो बात को, छोड़ो, अभी मैं एटीएम में हूँ। बारिश बाहर जोर शोर से हो रही है भाई, रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। और इधर देखो कितना, मतलब लोग आएंगे तो भाई पानी तो गीला होगा ही। और ये देखो भाई बारिश कितनी जोर से हो रही है, लोग भी बाहर खड़े हैं, बैंक के बाहर, और कोई ऐसे ही खड़ा है। तो ना 1 बजे मैं घर पे खाने वाला, मतलब खाने के लिए नहीं जाऊंगा, क्योंकि एक मतलब एक रिसेप्शन टाइप का है, मतलब ये जो नाइट शिफ्ट का है ना, जो मैकेनिक भाई है, उनके पास गुजर गए थे, जो कि आज श्लोक बना गए, वो भी 10 दिन का। तो वहाँ पर हम खाने के लिए जाएंगे। और ये भी अच्छी बात है भाई, घर पे भी नहीं जाना पड़ेगा, क्योंकि घर का खाना बुरा नहीं है, अच्छा ही है। मतलब बारिश में इतना दूर जाकर आकर थोड़ा ये लगता है। यहाँ पर टाउन है ना, टाउन के पास एक का घर है, तो घर के पास क्लब में है, खा के चले आए। तो तब तक के लिए ब्लॉग देखते रहिए, वो क्या होगा। और मैंने अपने बैग को यहाँ पर ऐसे रखा है, और यहाँ पर ऐसे मतलब ब्लॉग आ रहे हैं, पानी गंदा हो रहा है, और एसी लगा है, लेकिन मैंने वो बंद कर दिया है, क्योंकि भाई बहुत ही ठंड है अभी, और बारिश तो रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। तो आप वीडियो को देखते रहिए। तो अभी यहाँ पर बैठे थे और हम चिल्ली चिकन दे रहे हैं अभी। क्या बोलना चाहते हैं आप? हम तो नहीं बोलना चाहिए। क्यों? तो फाइनल है, हम खा रहे हैं।
हो गया भैया। तो अभी खाने बैठे हैं। ये लोग का आना भी कम हो चुका है, तो खाने के बाद फिर से काम जाएंगे भाई, ठीक है ना। तो है गाइस, मैं ना खा के अभी चला आया हूँ वहाँ से। और अभी बोलूँ तो अभी तो एटीएम में हूँ, जो कि आपको दिखा सकता हूँ। ये देखो एटीएम में हूँ अभी। और बाहर भी देखो बारिश हो रही है अभी, ठीक है ना। तो अभी क्या है ना, अंदर मैं बैठा हूँ, खाना खा के तो चला आया अभी। तो अभी क्या है, कुछ वहाँ पर खाना वाना खाए। वाइट्स के जो हमारे ग्रुप मेंबर थे वो भी आए, सबने खाया। और मेरे को भी खाने के लिए बोला, लेकिन मैं उनके साथ नहीं खाया, क्योंकि मेरा दोस्त आने वाला था, तो मैं उसके साथ बैठ कर खाया। और भाई मस्त था खाना, क्या बोलूँ आपको, मज़ा आया। तो पता हो तो भाई अभी ना मैं मुंबई टिकट बुकिंग करने बुलाया था, जो कि रही टिकट टिकट। और वही फ़ोन भी स्विच ऑफ हो गया था। तो वही यहाँ पर आके उस अंकल से मैंने थोड़ा कहा, भाई थोड़ा चार्ज करा दो, उसके बाद मैं टिकट निकाल रहा हूँ, काटूंगा। तो उन्होंने बोला ठीक है, बना देता हूँ। उसके बाद भाई काम भी खत्म हो गया, तो बाद सोचा यहाँ पर भी टिकट काट लेते हैं अभी। तो टिकट भी काट लिया मैंने। तो ये वही बाहर जोर से बारिश हो रही है, तो अभी चलते हैं, ठीक है ना। टिकट का भी हो गया, जो कि स्पाइडरमैन ब्रांड न्यू डे, ठीक है। तो चलते हैं घर। तो घर में मैं अभी हूँ, देख लिया क्या खाना हो अभी। तो देख लो भाई, नज़र मत डालना, ठीक है ना। वो मैं खाऊंगा, तुम तो खाओगे नहीं, क्योंकि मैं सिर्फ वीडियो दिखाऊंगा। क्योंकि मैं आज वीडियो बनाऊंगा तो कल अपलोड करूंगा, तो नज़र भी नहीं पड़ सकती, ठीक है ना। तो अभी घर पर हूँ, खाना खाऊंगा, नाइट शिफ्ट जाऊंगा, और पूरा स्टोरी वहाँ पर जाके ही बताऊंगा, क्या कुछ क्या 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 मैंने किया, ठीक है ना। तब तक के लिए तुम देखते रहो और लाल गड़ाते रहो। मैं तो खाऊंगा अभी। बाय बाय। तो हेलो गाइस, जो कि मैं चला आ चुका हूँ नाइट शिफ्ट पे। अभी नाइट शिफ्ट पे हूँ, बैठा हूँ। मतलब अभी कितना बजे आपको बोलूँगा ना, अभी ना 11:50 बज, मतलब 11:40 हो चुके हैं, 50 बोल दिया सॉरी, 11:40 हो चुके हैं। और अभी क्या बोलूँ यार, थका, पूरा थक गया हूँ यार। बारिश हो रहा है, इधर उधर भी हो रहा हूँ, थक गया हूँ पूरा भाई। और क्या बोल सकता हूँ। मतलब आज मैं सुबह वहाँ पर गया उनके घर, घर तो नहीं, एक क्लब में उनकी था रिसेप्शन, मतलब एक, मतलब 10 दिन है, मतलब 10 दिन हो गए थे उनको मानकर। वो एक छोटी सी रिसेप्शन पार्टी, मतलब छोटी सी, हमारे यहाँ तो भोजी बोलते हैं, ठीक है ना। तो वहाँ पर भी ऐसे ही कुछ हिंदी में बोलते हुए रिसेप्शन टाइप का, ठीक है, इंग्लिश में हो गया ये। तो अभी वहाँ पर गया मैं, खाना वाना खाया और वापस चला गया। और वापस जाकर ना एटीएम पर था। एटीएम पर था जब भी, मतलब फ़ोन भी चार्ज भी नहीं था भाई, क्योंकि घर भी नहीं गया था। तो लास्ट जब पंच आउट किया, तभी ना भाई चार्ज स्विच ऑफ हो गया। तभी जाते वक्त ना मैंने सिनेप्लेक्स चला गया। सिनेप्लेक्स जाकर मैंने टिकट जो लेनी थी हमको, स्पाइडरमैन की, ब्रांड न्यू की, जो कि मैं जा गया फिर टिकट काउंटर पर, उनसे बातचीत की। उन्होंने बोला ठीक है, तो टिकट कर लीजिए। तो मैंने भी टिकट हाँ कर लिया था, लेकिन फ़ोन स्विच ऑफ था। तो उस टाइम ना मैंने पहले फ़ोन को चार्जिंग किया, चार्जिंग करके कुछ 10-15 मिनट के बाद उन्होंने चार्जिंग कर, 10-15 मिनट तो नहीं, 10 मिनट होगा लगता है। 10 मिनट होने के बाद उन्होंने मुझे दिया फ़ोन। उसके बाद मैंने पेमेंट करी, और उसके बाद मैंने वीडियो भी बनाया, जो कि आपने मतलब देख चुके हैं प्रीवियस में, ठीक है ना। और अभी घर जाकर, तभी तभी ना घर जाकर मैंने खाना वाना खाया, और और नाइट शिफ्ट पे चला आया। अभी अभी तो भाई अंदर बैठा हूँ, और बारिश जो हल्की हल्की हो रही है। तो मैंने एक वेब सीरीज़ आई है जो कि नेटफ्लिक्स पर, जो कि मैंने उसको भी डाउनलोड करके रखा है, जो कि मुसाफिर कैफ़े है। उसको वो को आपको दिखाता हूँ। देखो, जो कि मैं देख रहा था, ये है, जो कि मुसाफिर कैफ़े, जो कि अभी नए में आई है। तो भाई मैं ना थोड़ा मूवी लवर हूँ,
जो कि मूवी मूवी देखता रहता हूँ। इधर से उधर वही देखता रहता हूँ, वेब सीरीज मूवी। मुझे सब मतलब सारे बहुत पसंद है देखने में, और मज़ा भी आता है भाई। और क्या बोलूं, टाइम भी कुछ ज़्यादा ही हो चुका है। अभी भाई एडिट करना बाकी है, एडिट करके कल सुबह अपलोड। और भाई आज सुबह ना मैं थोड़े लेट ही वीडियो अपलोड कर पाया, क्योंकि भाई मैं घर पर था। जब घर पर होता हूँ तो भाई जैसे बोला था यहाँ पर हूँ तो वाईफाई लगा है, थोड़ा स्पीड नेटवर्क भी रहता है। घर पर तो खुद का डाटा से भाई थोड़ा लेट होता है। और भाई खुद का डाटा से मैंने सुबह करने की ट्राई करी, हुआ नहीं। इसके बाद मैंने जब एटीएम पर जब गया बाहर थोड़ा खाना खाने रुका, वो मतलब जो खाना जैसे ब्रेकफास्ट वहाँ पर खा रहा था ना, तभी वहाँ पर मैं बैठा था जभी, तो मोबाइल को मैंने अपलोड बोला अपलोड कर दिया वहाँ पर ही। वहाँ पर अपलोड कर दिया, कुछ 20 मिनट लगा, क्योंकि भाई जब टाउन पे रहता है तो स्पीड नेटवर्क पकड़ता है। और जब घर पे रहता हूँ मतलब तो स्लो ही नेटवर्क आता है, इतना भी स्पीड नहीं आता है थोड़ा। बाहर बाहर थोड़ा जाएंगे तो हो जाएगा, लेकिन बाहर बारिश हो रहा था तो इसलिए मैं बाहर ही नहीं गया, ठीक है ना, इसलिए। और आज के ब्लॉग में इतना है। सबको गुड नाइट, मिलेंगे कल के ब्लॉग में, ठीक है ना। तो मिलेंगे भाई।